आज हम बात करेंगे वेंटिलेटर सेटअप 101 इंचेस के बारे में। स्वास्थ्य कर्मियों के लिए जरूरी सुझाव। चाहे आप नए हों या बस एक बार फिर से समझना चाहते हो, यह गाइड आपको वेंटिलेटर को सही और सुरक्षित तरीके से सेटअप करने के महत्वपूर्ण चरणों के बारे में बताएगी। वेंटिलेटर जीवन रक्षक उपकरण होते हैं जिनका उपयोग आपातकालीन कक्षों से लेकर गहन चिकित्सा इकाइयों तक विभिन्न चिकित्सा सेटिंग्स में किया जाता है। रोगी की सुरक्षा और प्रभावी उपचार के लिए उन्हें ठीक से सेटअप करना बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहले आइए वेंटिलेटर को सेटअप करने के बारे में बात करते हैं। यह प्रक्रिया यह सुनिश्चित करने के साथ शुरू होती है कि सभी आवश्यक घटक उपलब्ध हैं और अच्छी कार्यशील स्थिति में है। हमेशा सुनिश्चित करें कि यह पावर सोर्स से ठीक से जुड़ा हुआ है। यह स्पष्ट लग सकता है, लेकिन यह एक ऐसा कदम है जिसे नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है। एक सुरक्षित पावर कनेक्शन एक विश्वसनीय वेंटिलेटर सेटअप की नींव होती है। हवा की आपूर्ति के लिए सभी कनेक्शनों की जांच करें। इसमें यह सत्यापित करना शामिल है कि ऑक्सीजन और एयर होजेस सुरक्षित रूप से जुड़े हुए हैं और उनमें कोई गांठ या रुकावट नहीं है। वेंटिलेटर के सही ढंग से काम करने के लिए उचित हवा की आपूर्ति बहुत जरूरी है। और एक बैकअप बैटरी को न भूलें। पावर फेलियर की स्थिति में यह बहुत महत्वपूर्ण है। एक बैकअप बैटरी यह सुनिश्चित करती है कि बिजली जाने पर भी वेंटिलेटर काम करता रहे, जिससे रोगी को लगातार सहायता मिलती रहे। अब नियंत्रणों पर चलते हैं। रोगी की विशिष्ट आवश्यकताओं के अनुसार सहायता को तैयार करने के लिए वेंटिलेटर नियंत्रणों को समझना और उन्हें सही ढंग से सेट करना आवश्यक है। अधिकांश वेंटिलेटर्स में टाइडल वॉल्यूम, रेस्पिरेटरी रेट और ऑक्सीजन कंसंट्रेशन के लिए सेटिंग्स होती हैं। इन मापदंडों को रोगी की स्थिति और डॉक्टर के आदेशों के आधार पर समायोजित करने की आवश्यकता होती है। इन नियंत्रणों से परिचित हों। यह सीखने में समय बिताएं कि प्रत्येक सेटिंग को कैसे समायोजित किया जाए और रोगी के श्वास और संपूर्ण स्वास्थ्य पर इन समायोजनों के प्रभाव को समझें। डॉक्टर के आदेशों का पालन करते हुए रोगी की जरूरतों के हिसाब से इन्हें समायोजित करें। प्रत्येक रोगी अद्वितीय होता है और उनकी वेंटिलेटर सेटिंग्स उनकी व्यक्तिगत आवश्यकताओं को दर्शाती हैं। वेंटिलेटर शुरू करने से पहले पूरी सिस्टम चेक करें। यह कदम सुनिश्चित करता है कि वेंटिलेटर बिना किसी समस्या के आवश्यक सहायता प्रदान करने के लिए तैयार है। पुष्टि करें कि सभी अलार्म काम कर रहे हैं और मशीन सही ढंग से कैलिब्रेटेड है। स्वास्थ्य कर्मियों को वेंटिलेशन के दौरान उत्पन्न होने वाली किसी भी समस्या के प्रति सचेत करने के लिए अलार्म महत्वपूर्ण है। यह कदम केवल एक दिनचर्या नहीं है, यह रोगी की सुरक्षा के लिए आवश्यक है। कार्यात्मक अलार्म वाली एक अच्छी तरह से कैलिब्रेटेड मशीन रोगी के परिणामों में महत्वपूर्ण बदलाव ला सकती है। एक बार जब आप यह सुनिश्चित कर लें कि सब कुछ सेट हो गया है, तो वेंटिलेटर को रोगी के वायुमार्ग से जोड़ दें। किसी भी जटिलता से बचने के लिए यह कदम सावधानी से उठाया जाना चाहिए। रोगी की बारीकी से निगरानी करें और उनके श्वास या महत्वपूर्ण संकेतों में होने वाले किसी भी बदलाव पर ध्यान दें। किसी भी समस्या का जल्दी पता लगाने और आवश्यक समायोजन करने के लिए निरंतर निगरानी महत्वपूर्ण है। वेंटिलेटर की रीडिंग का नियमित रूप से आकलन करना और आवश्यक समायोजन करना महत्वपूर्ण है। यह सुनिश्चित करता है कि रोगी को हर समय सहायता का इष्टतम स्तर प्राप्त हो। इष्टतम देखभाल प्रदान करने के लिए आपकी स्वास्थ्य सेवा टीम के साथ संचार सर्वोपरि है। आपकी टीम के साथ नियमित चर्चा और अपडेट से सूचित निर्णय लेने और सर्वोत्तम संभव देखभाल प्रदान करने में मदद मिल सकती है। अंत में, सीखना कभी बंद न करें। स्वास्थ्य सेवा का क्षेत्र लगातार विकसित हो रहा है और नवीनतम प्रथाओं और तकनीकों से अपडेट रहना आवश्यक है। निरंतर शिक्षा महत्वपूर्ण है। प्रशिक्षण सत्रों में भाग लें, नवीनतम शोध पढ़ें और नई तकनीकों और विधियों को सीखने के लिए हमेशा तैयार रहें। वेंटिलेटर प्रबंधन में सर्वोत्तम प्रथाओं और नई तकनीकों से अपडेट रहें। यह ज्ञान आपके रोगियों को प्रदान की जाने वाली देखभाल की गुणवत्ता को महत्वपूर्ण रूप से बढ़ा सकता है। इस तरह आप रोगी को यथासंभव सर्वोत्तम देखभाल प्रदान कर सकते हैं। देखने के लिए शुक्रिया। हमें उम्मीद है कि आपको यह गाइड मददगार और जानकारीपूर्ण लगी होगी। अगर आपको यह वीडियो मददगार लगा, तो और भी जानकारीपूर्ण सामग्री के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका समर्थन हमें स्वास्थ्य कर्मियों के लिए और अधिक मूल्यवान संसाधन बनाने में मदद करता है। सुरक्षित रहें और सीखते रहें। याद रखें, जितना अधिक आप जानते हैं,
उतनी ही बेहतर देखभाल आप प्रदान कर सकते हैं।